आज ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष की दशमी है और आज है जयंती बटुक भैरव की। तो बटुक भैरव शिव जी के रूप हैं, ये शिव जी के बाल स्वरूप में हैं। कहा जाता है कि एक बार माँ काली को बहुत ही क्रोध आया, वो राक्षसों का संहार कर रही थीं। उस समय वो इतनी ज़्यादा क्रोधित थीं कि उन्हें मनाना किसी के भी वश में नहीं था। सब हार गए कि इनके गुस्से को, इनके क्रोध को कैसे शांत किया जाए। तब शिव जी ने एक 5 साल के बच्चे का रूप धरा और रोते हुए उनके राह में आ गए। और उस बच्चे को रोता हुआ देखकर माँ काली ने अपनी गोद में उठा लिया और उनका क्रोध, उनका गुस्सा बिल्कुल शांत हो गया। तो ये कहानी मैंने पढ़ी है बटुक भैरव बाबा की उत्पत्ति के रूप में। तो साक्षात शिव का रूप है, तो आप समझ सकते हैं कि ये कितने भोले होंगे और कितने दयालु होंगे। कहते हैं कि ये तंत्र मंत्र को भी नष्ट करते हैं। इनको लाल रंग बहुत पसंद है, तो इनकी पूजा में लाल रंग का प्रयोग किया जाता है। तो अभी देखिए कि जब हमने इनकी पूजा की तो इनके लिए क्या क्या रखा है। ये देखिए आलू बुखारे, ये चेरी, आम, ड्राई फ्रूट्स, गुड़ की खीर, मैंगो शेक, चिप्स। भाई बच्चे हैं तो चिप्स तो खाएंगे ही। और उसके साथ देखिए ये बिस्किट है और ये टॉफ़ी चॉकलेट और ये घर का बना हुआ नारियल का लड्डू। और इसके साथ ही देखिए 8 दीपक जलाए जाते हैं भैरव बाबा की पूजा में। तो चूँकि बच्चे हैं तो इन्हें आप जो भी प्रेम से देंगे वो इसे ग्रहण करते हैं और बहुत जल्दी प्रसन्न होते हैं। तो आप जब भी इनकी पूजा करिए तो बस ये सोच कर करिए कि आप किसी छोटे से बच्चे को प्यार कर रहे हैं और उसे ही हर चीज़, जैसे आप जो अपने बच्चे को खिलाते हैं ना, आप इनको खिला सकते हैं। ऐसा कुछ नहीं है कि इनका कुछ स्पेशल है, मतलब ये बहुत ही प्यारे हैं और ये बहुत ही दयालु हैं और सबके दुख दूर करते हैं। तो ये तो रही बटुक भैरव की कथा और आज उनकी पूजा हम लोगों ने की है उनकी जयंती पर, यानी उनके जन्मदिन पर। तो आप कितना जानते हैं बटुक भैरव के बारे में मुझे ज़रूर बताइए।